ना पेज पे लाइव चल रहा है, वहाँ से आपको पूरी रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। अच्छा ओके کے لیے مخصوص کیا کہ جس علاقے کے اندر آپ اس سواب پہاڑوں کے کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ قرآن مجید نے مکہ معظمہ کا تعارف کرایا کہ بے وادن غیر ذی زرع، ایک ایسا علاقہ جہاں نہ پانی تھا اور جہاں پہ نہ کوئی اور درخت ہوتا تھا۔ آج آپ دیکھتے ہیں آپ اس شہر میں آئے ہیں، یہاں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 4000 سال پہلے کہا کہ آپ سے سوار ہو کے اپنا اپنی بیوی اور اپنا بچہ لے کے تو اس شہر میں جائیں اور وہاں ایک ٹیلے کے نیچے انہیں چھوڑا۔ آج کے دور میں بھی آپ رات کے وقت میں میرے ساتھ یہ تھوڑا سا مکہ شہر کے نواح میں آئیں تو آپ رات کو یہاں بیٹھ سکتے ہیں۔ یہ روشنیوں کا دور ہے، موبائلوں کا دور ہے، اس پہ اچھی سڑکیں بنی ہوئی ہیں، لیکن آج بھی آپ لوگ ان ہوٹلوں سے باہر نکلیں اور میرے ساتھ باہر چلیں۔ میں ابھی ابھی شرائط کے علاقے سے غار حرا کے علاقے سے واپس آ رہا ہوں اور وہاں اس قدر شدید گرمی تھی، ہم نے اپنی جب گاڑی کا شیشہ نیچے کیا تو میں نے اسے کہا کہ آپ دونوں طرف کا اے سی بند کر دو، مجھے یہاں کی ذرا لو اور گرمی کے اندر تھوڑا سا رہنے دو، میں اپنی تھوڑی روحانی پریکٹس کرنا چاہتا ہوں۔ تو وہ میرے دوست نے، وہ دونوں ہم نے بڑا لمبا فاصلہ طے کیا، انا کیا راستہ، گرمی ہم سے برداشت نہیں ہو رہی، حشر کے دن کیسے کرتے ہیں۔ اس گرمی سے بچانے کے لیے اللہ رب العزت نے انسانوں کو ایک موقع دیا کہ اگر اس گرمی کی سختیوں سے بچنا چاہتے ہو تو آؤ میرے اس شہر کے اندر اور میرے گھر کو کے اندر رہ کر کے یہاں عبادت کرو اور یہاں پہ رہ کر اپنے پرانے گناہوں کے بارے میں سوچو اور اس دن کو سوچو جب تم سے حساب لیا جائے گا تو پھر تمہیں پتہ چلے کہ کیسے اللہ رب العزت کے نیک بندوں نے اپنی زندگیاں انہی شہروں کے اندر پا دی۔ تو میں سوچتا آ رہا تھا، سوال بھی کیا میرے ساتھی سے کہ موسیٰ علیہ السلام بھی یہاں پر آئے ہیں اور انہوں نے بھی لبیک پکارا اور یونس علیہ السلام بھی یہاں پر آئے ہیں، انہوں نے بھی لبیک پکارا، عیسیٰ علیہ السلام نے بھی یہاں آ کر لبیک پکارا اور ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، ان سب نے اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لبیک یہاں پکارا۔ تو میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ ایک شعر ہے، میں اور صحبت گل نسیم صبح تیری مہربانی، میں اور پھول کے پاس یہ تو اے صبح کی ہوا تیری مہربانی ہے کہ میں یہاں بیٹھا ہوں۔ آپ ذرا سوچیں کہ آپ نبیوں کے شہر میں بیٹھے تھے اور یہاں پہ انبیاء علیہ السلام کی ازواج مبارک، وہ بھی ان کی بیٹیاں، ان کے بیٹے، اصحاب، اہل بیت رسول سارے یہیں موجود ہیں اور آپ وہاں پہ موجود۔ سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو یہ خوش قسمت تسلیم کر دینا چاہیے کہ اللہ نے آپ کو منتخب کر کے اس شہر میں اللہ تعالیٰ نے، اس لیے پہلی مبارکباد میری میں آپ اس بات کی دیتا ہوں کہ آپ اس شہر میں سانس لے رہے ہیں جہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سانس لے رہے ہیں۔ ان فضاؤں اور ہواؤں کے اندر نبی علیہ السلام کی موثر سانسیں گھلی ہوئی اور آپ ان گھلی ہوئی سانسوں کے اندر سانس لے رہے ہیں۔
तो ये दरअसल बात बताने का मकसद ये है कि आप थोड़ा सा अगर मुराकबा कर लें तो आपके लिए ये एक मुराकबा इंतहाई बड़ी नेमत के तौर पर सामने आएगा। जब तक आदमी इन छोटे छोटे मुराकबों से गुजर नहीं जाता उतनी देर तक उसके अंदर नेकी की सोच वो डिवेलप नहीं करता। ये छोटे छोटे ख्यालात, छोटी छोटी यकसुइयां, ये आपके दिल को सुकून अता करें। ये छोटी छोटी चीजें आपके अंदर के इज़्तिराब को खत्म करें, आपकी फ्रस्ट्रेशन को खत्म करें, आपके तनाव को खत्म करें। जब आप इस फ्रस्ट्रेशन तनाव से बाहर निकलेंगे तो आपको वही कैफियत फील होगी जो कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बताया कि जब उहद के अंदर भगदड़ मची तो हमने नबी अलैहिस्सलाम पर और असहाबे रसूल पर सकीनत नाजिल की। अगर अभी तक आप यहाँ आके सकीनत महसूस नहीं कर रहे हैं तो मैं ये समझता हूँ कि आपने रूहानी सफर का आगाज नहीं किया। अगर आप अपने पिछले खानदान से कट चुके हैं और अगली मंजिलों को तय करने के बारे में सोच रहे हैं और आपने ये इरादे कर लिए कि मैंने अरफात के मैदान में किस तरह से लगन लगाना है तो मेरी तरफ से मुबारकबाद है। और अगर अभी आप अभी तक आपने कोई दुआ, कोई वजीफा, कोई अपनी तरतीब नहीं लगाई ना कि मैंने अरफात में सुबह उठने के बाद गुरूब होने का करना क्या है, तो मैं बड़ी माजरत से आपसे कहूंगा आप अपने आप को जाया कर रहे हैं। आप जाया कर रहे हैं इस बात में कि सुबह शाम में हम क्या खाएंगे, आप जाया कर रहे हैं इस बात में कि दूसरों के लिए हम क्या गिफ्ट्स लेके जाएंगे, आप जाया कर रहे हैं अपने आप को इस बात में कि पीछे मेरे बच्चों का क्या हाल है, मेरे बिजनेस का क्या हाल है, कि आप अपने आप को जाया कर रहे हैं। ये बहुत बड़ा मौका है। आप ये देखें अशर के दिन पुराने मजीद जो बयान करता है वो ये है कि आदमी अपना पूरी दुनिया का सोना चांदी जवाहरात देकर अपनी जान छुड़ाने का कहता कि ऐ काश मेरे पास दुनिया भर की दौलतें होती तो आज मैं अल्लाह ताला के सामने हिसाब देने से बचूं वो दे दी। और आज आपके पास नादर मौका आया है कि अल्लाह ताला आपको बिला हिसाब का जन्नत में ला सकता। माँ के पेट से जैसे बिन गुनाहों के पैदा होता है वैसे ही अरफात आपको एक नई जिंदगी देगा, एक नया जन्म देगा कि आप अरफात गुजारने के बाद अपने रब के अहकामात को हमने तोड़ा, जिस तरह से अपनी जिंदगी लहू लाभ में हमने जाया की, जिस तरह से हमने अपने आप को बर्बाद किया और हम कहते हैं कि ऐ काश मुझे ये शऊर पहले आ जाता तो मैं गुनाह ना करता। आज अल्लाह ने आपको ये शऊर देकर कहा है कि आज मुझे मना लो, शऊर मैं तुमको दे चुका हूं और पाक हो गया। इस नादर मौके के बारे में अगर आपने अभी तक नहीं सुना, ना आपने कोई तैयारी की और ना आपने कोई मजाए, ना आपने अपनी कुरान मजीद की सूरतें सिलेक्ट की हैं, ना आपने दुरूद शरीफ की मिकदार सिलेक्ट की है, ना आपने चौथे कलमे की और ना तीसरे कलमे की और ना अस्तगफार की अगर आपने मिकदार सिलेक्ट नहीं की कि मैं इतने हजार बार ये मैंने अरफात मिना मुज़दलिफा और दोबारा मिना में पांच दिनों के अंदर ये नेकियां खत्म करके जानी है तो फिर आप यकीन जाते अपने आपको जाया कर दिया। खुदारा मुझे भी अल्लाह ने हज के मौके बड़े दिए, पहले मैं भी बार बार अल्लाह ताला मुझे हरम बुलाते हैं मैं आता हूँ और आप में से भी बहुत भाइयों को लग ये मौके दिए। ये दोबारा से एक चांस है, वीर जबा है अहबाब आले दिल कह ले कि फिर ये इनका खाते दिले दोस्तान रहे न रहे। आप सब जमा हैं और मैं आपके सामने गुजारिश कर रहा हूँ, जिंदगी में सबसे बड़ा बदबख्त वो होता है जो तौबा की उम्मीद पर गुनाह करे। तौबा की उम्मीद पर अगले साल हज कर लेंगे, फिर उम्रे पर आ जाएंगे, अच्छी खासी है, ये अमाउंट है मेरे बैंक में,
मेरे पास अकाउंट में बहुत कुछ पड़ा हुआ है, प्रॉपर्टीज मैंने बहुत बना रखी है, मेरे लिए क्या मसला 20 लाख 30 लाख दे के नेक्स्ट ईयर फिर आ जाएंगे। उस लाख साहब को कह के किसने आपको ये कहा कि आप अगले साल आएंगे, आप वापस जाएंगे, ये कहां की गारंटी है? आप हज तक भी पहुंच पाएंगे, ये कहां की गारंटी है? तो रोजाना हरम में किसी न किसी आदमी के गिरे हुए लिए आ जाती है खबर कि आज आदमी मर गया, रतुल्ला शरीफ, कोई औरत मर रही है, कोई मर्द मर रहा है, रोजाना मेरे में देखता हूँ उसके ऊपर अपडेट ले रहा हूँ। अजीजो नादर मौका है, आज मेरे इस दर्स के बाद जो तमहीदी तौर पर मैंने शुरू किया है, मुझे खुशी होगी कि अगर आप सारे बहन भाई, क्योंकि मुझे अल्लाह ने मौका दिया कि मैंने अपनी जिंदगी में नेक लोगों के अंदर अहमदुल्ला वो होते हैं जिन्हें हर खशियत तारी है, अल्लाह से खौफ है, मुझे उन अहमदुल्ला के साथ हाज करने का मौका मिला, वरना मुझे इस छोटी सी उम्र में हाज के असरार और रुमूज कहां से आ सकते थे? उनके जूते सीधे किए, उनकी खिदमतें की, उनसे पूछा सा हाजी ये कैसे हाज होता है? तो वो बूढ़े बूढ़े लोग जिन्होंने 52 में 58 में 62 में हाजी किए थे, उन्होंने अपनी जवानी के उन सारे तजर्बात को मुझे बताया, तो आज मैं आपको ये बता, आप सब का मेरा और आपका सबका रिश्ता वतवा सौ बिल हकी वतवा सौ को सबर का है, मैं आपको नसीहत करूंगा, आप मुझे करें, बहुत जगहों पे मैं गलती करता हूँ, ये जरूरी नहीं कि मुझसे गलती ना हो, मैं गुनाह की बात हूँ नफ्स के जीरे लहर आकर करता हूँ, आप भी करते हैं। अब क्या है कि मैं बतौर वली मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, मेरी बहनें भी बैठी हैं भाई बाजार में, मुश्ताक साहब से मैं कहता हूँ, मुश्ताक साहब आप सबको एक पेपर रिम लिया है, एक पेपर रिम और साथ में हर बंदा ऊपर अपना नाम लिखे और नीचे मुझे ये बताए कि वो मीना के 5 दिनों में पूरा काम मजीद कैसे खत्म करेगा, दुरूद शरीफ की क्या मकदार है जो उसने पक्की कर ली कि मैं 1.25 लाख का पढ़ लूंगा। अभी मैं एक साथी को उसकी ये जो आयत करीमा है, मेरे साथी थे वो बड़े परेशान थे, मैं कहा आप काम ना करें, मक्का में रहते हैं, मैंने कहा आप काम ना करें, आपने जो मुझे सूरत हाल बताई है ना, ये एक तरतीब बना, वो मुझे कह रहे थे कि आप हर बात में मनाए अल्लाह को मेरे बारे में, मैं इस कदर गर्दिश बना रहा हूँ, मैंने कहा तुम क्यों नहीं मनाते, तुम्हारा खुदा नहीं है, मेरा भी वही अल्लाह है, तुम्हारा भी वही, जब आपको पुकारते हैं तो आपके दिल में क्या जरूरत है, मेरे तो वो बच्चे नहीं है, तो आप उधर से दुआ करें, इधर से मैं बारगाह इलाही की दुआ, जिक्र में आपका दिल ज्यादा लग रहा है वो आप पर मुनहसर है, आप हस्बुनल्लाह व निमल वकील शौक से पढ़ते हैं, आपकी जबान जिससे जारी होती है वो आपका जिक्र है, हर आदमी मुझसे पूछता है मेरा जिक्र क्या है, तो मैंने उसे कहा कि जिस पर जबान तुम्हारी जारी हो जाए ना अल्लाह ने वो जिक्र तुम्हारे लिए किया है, अल्लाह ताला ने फरिश्तों को बकायदा तौर पर कुछ अजगार उनको दिए हुए हैं, कुछ फरिश्ते क्याम में खड़े हैं, कुछ रुकू में हैं, कुछ सजदों में हैं, कुछ तशहुद में, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इस कदर वो जिक्र में मसरूफ है, सातों आसमान ऐसे जाता है कि ज्यादा बोझ पड़ जाता है तो आवाज पैदा करती है ना, इस तरह उनके बोझ से आसमान चिड़चिड़ा रहे हैं, और 70,000 फरिश्ता एक टाइम में आसमान पे बने बैतुल मामूर खाना काबा का तवाफ कर रहा है, और जो एक दफा तवाफ कर देता है फरिश्तों का ग्रोह 70,000 का, वो दोबारा क़यामत तक दोबारा बैतुल मामूर में नहीं आएगा, अब नहीं आएगा, आप कितने खुश नसीब हैं तवाफ करके आते हैं तो दोबारा तवाफ करके चले जाते हैं, आप ये देखें, मैं कहता हूँ अल्लाह ने इतना प्यार किया इंसान के साथ किसी मखलूक के साथ किया ही नहीं था, इतना प्यार किया कहा मरने से पहले अगर तन्हाई में मेरे खौफ से एक आंसू मेरी आंख से बह गया बाकी के साथ जितना गिरने से पहले बख्श दूंगा मैं, माई गॉड, मैं कहता हूँ या अल्लाह हम तेरे प्यार में गिरफ्तार हैं कि तू हमारी मोहब्बत में गिरफ्तार है, तो आज तक ही समझ गई इतना बार बार मैं तो अपने भाई को माफ ना करूं, अपनी औलाद को माफ ना करूं, बार बार गलतियां करने पर उसे काम से निकाल दूं, मिल से निकाल दूं, घर से निकाल दूं, कितना बर्दाश्त करूं, मेरा सफर का पैमाना है,
लेकिन तेरे सबर पर ऐ मगर ऐ करीम तेरे हब का ना हिसाब है ना शुमार है। मौलाना नज़ला खान का शेर है कि गुनाहे रजा का हिसाब क्या जो अगरचे लाखों से हैं सिवा। कहते इतने अहमद रजा तेरे गुनाह हैं कोई उनका हिसाब नहीं है और लाखों से बढ़ गए इतने बढ़ गए करोड़ों हो गए मगर अभी गिनती में है गिने जा सकते हैं मखलूक के गुनाह कितने भी हो जाए गिने गुनाह है रजा का हिसाब क्या जो अगरचे लाखों से हैं सिवा मगर ऐ करीम तेरे अफव का ना हिसाब है ना शुमार है। हिसाब अल्लाह की माफी का ना हिसाब शुमार कोई नहीं वो लामहदूद है। इसलिए जिदो अब पुराने चक्करों से निकलो हम छोड़ आए हैं वो सारा जो मक्के भी रह कर आए हैं छोड़ दो भुला दो यहाँ आके बंद करो अब सारे काम। अब दो तीन दिन के बाद हम जाने वाले हैं यहाँ से मौत से पहले अगर आपको इतला आ जाए तो चार दिन के बाद आप जाएंगे तो आप दुनिया के कामों में उलझेंगे या तौबा करने बैठ जाएंगे तौबा करने बैठेंगे अब्दुल्मल्लाह दुनिया के काम में भी उलझेगा वो तो कह रहे मैं जा रहा हूँ आप अरबाज जा रहे हैं शहंशाह मौजम अपना दरबार लगा रहे हैं लाखों इंसानों का हजूम वहां पर इकट्ठा हो जाएगा एक बादशाह की सिफारिश करके जाकर कदमों के अंदर गिर जाएंगे सारे लोग और माफियां मांग रहे होंगे वहां पे और रो रहे होंगे दारों के पास और रहमत वहां पे बरस रही होगी लेकिन रहमत को जोश दिलाना भी तो कोई काम है। वो जो तीन आदमी गार में फंस गए थे तो वो जब निकल नहीं पा रहे थे तो उन्होंने अपनी अपनी नेकियां अल्लाह की बारगाह में पेश की। एक ने खुदावंद आलम को कहा कि मैं किसी की मोहब्बत में गिरफ्तार था और गुनाह करना चाहता था गुनाह का मौका मिला मुझे मगर जब उसने मुझे कहा अल्लाह से डर तो मैं पीछे हट गया खुदावंद का क्या तुझे मेरी ये नेकी कबूल नहीं तो पत्थर सरक गया। दूसरे ने कहा मजदूर नाराज होकर मुझसे चला गया था उसकी मजदूरी रह गई और मैंने वो पैसे सारे इकट्ठे करके किसी काम में लगा दिए बरसों बाद वो आया उसने मुझसे कहा मेरी वो मजदूरी लो तो मैंने कहा भाई वो मेरे तेरी मजदूरी जो थी वो किसी काम में लगा दी वो मजदूरी भी ले जाओ तो सारा काम जो था ना वो भी तेरा हुआ सरक गया। और तीसरे ने कहा कि रात लेट पहुंचा मैं चरवाहा था अपने अबू अम्मी को पहले दूध देता बच्चों को बाद में पिलाता था उस दिन अबू अम्मी सो गए बच्चे रोते रह गए मैंने कहा जब तक अबू अम्मी नहीं उठते मैं बच्चों को दूध नहीं पिलाऊंगा। खुदावंद वो बूढ़े थे वो अपनी मर्जी से जाके मैंने उन्हें पानी पिलाया है मेरे रब क्या तुझे मुझ पे तरस नहीं आता। तो पत्थर आगे से सरकने की बजाय गिर गया। आपके पास सारे माल में से क्या है कि आप अल्लाह की बारगाह में रखें खुदावंदा मैंने वो नेकी तन्हाई में की थी खुदावंदा वो बात मेरे शौहर मेरी बीवी को पता ही कि मैं कैसे नेकी कर गया वो मेरे और तेरे मामले थे या अल्लाह उस रात में तन्हाई में तेरे खौफ से रो पड़ा था या अल्लाह किसी ने मुझे कहा इत्तकुल्लाह अल्लाह से डर तो मैं डर गया अल्लाह उसने मुझे डर दिलाया मैंने आगे से बहाने भी बनाए जानता हूँ तू भी डर फलाना मैंने ये नहीं कहा मैं उसको जब उसे तेरा कौम चलाया तो मैं डर गया। ऐसी कुछ नेकियां अगर आपके पास हैं तो आप उन्हें लिख लें आप उसे लिख ऐ करीम और जो मैं ज्यादा पढ़ता हूँ जो लबैक मुख्तलिफ आसार जैसे एक लबैक नबी अलैहिस्सलाम ने पढ़ा इस सहाबा ने पढ़ा और सब फिर अपने शौक से पढ़े तो आठ दस लबैक है मेरे पास लिखे हुए उनमें से एक लबैक मैं अक्सर पुकारता हूँ लबैक गफारुल ज़ुनूब लबैक उसके लिए हाजिर जो गुनाहों को हर वक्त बख्शने के लिए तैयार करता है उसके लिए हाजिर मैं हमेशा यहां से लबैक शुरू करता हूँ लबैक लबैक वसादैक बिजतुल खैर तेरी रहमत के समंदर में आ रहा है देर होता समंदर में और पाक करते मुझको और बदतर करते मुझको लबैक जो तेरी बंदगी के वो हाजिर हो रहा है जो तेरी बंदगी में डूब चुका है रिक कर और रो रो कर अपनी मदद करता है।
लगता है, रो रो कर तेरा गिर गया करता है, उसके लिए लगता है लगता है उसके लिए लगता है कि जिसने मिट्टी के सरों के बराबर लगता है, कंकरियों के बराबर लगता है, तो अल्लाह से लब्बैक इलाहुल हक लब्बैक, सच्चे खुदा के लिए लब्बैक कि जिसकी हकीकत असल हकीकत है, बाकी दुनिया में चीजें आती हैं और खत्म हो जाने वाली और पानी है, ये लब्बैक आपने जो तैयार किए नहीं किए ना किसी के पास। मैं बड़ी माजत के साथ, मुझे अक्सर लोग कहते हैं मैंने 20 साल दुआ की कि या अल्लाह मुझे मेरे उस्ताद जी के साथ इस तरह से हाजिर नसीब फरमा, मैं अपने उस्ताद जी की खिदमत करूं। 20 साल दुआ करता रहा, ग्रुप जाते रहे, मैं नहीं गया। आखिर साल में उनके इस साल काश में कोई भी नहीं जा रहा, मैंने उस साल पैसे जमा कराए, मैं उनके साथ यहाँ पर आ रहा। मैंने कहा उस्ताद जी वो हाजिर है, मैंने 22 साल आपकी खिदमत की है, दुनिया मुखालत मोल ले ली, मैंने अपना सारा कुछ छोड़ दिया जो अल्लाह के रसूल ने। उन्होंने कहा वो पैदल है। मैंने कहा पैदल ही हाजिर, VIP हाजिर था मेरा, मैंने सारा छोड़ दिया, सब चीजें, उस वक्त मैं जरा जान में था, ताकत में था, बड़ा सेहतमंद था, चल सकता था, तो 80 साल का था मैं, 30-32 साल का था, लेकिन उस्ताद जी बड़े सेहत को अपने ले गए, सब तरक्की तरह कर दी मैंने सारी सूख में। मैंने कहा मुझे उन रास्तों से ले जाए जहाँ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन वादियों में से गुजारे जहाँ से प्यारे नबी जैसा सलाम कर जाए, वह उतनी देर तक ठहराए उस जगह पर जहाँ रसूलुल्लाह जितनी देर तक ठहरे, दुख उठाएंगे पर अपने नबी के रास्तों से होते हुए अल्लाह के पास जाएंगे, हम अल्लाह को ये कहेंगे तेरे नबी के साथ आज नहीं किया, मौका ही मिला हमका, हम होते तो हम वहां होते, लेकिन अब तेरे नबी के रास्ते हैं, हम रास्तों से चल कर आ रहे हैं, क्या तू हमें अभी भी माफ नहीं करेगा। ये एक जज्बा है। तो मैंने 20 साल से हज की तैयारी की, 20 साल मसाइल पढ़े सीखे, तो मैं आज भी कहता हूँ हज करने के लिए अचानक ना उठ के आ जाए, आप अपने बच्चों को किसी को भेजना है उससे पहले कहे बेटा काम छोड़ दो, ये 8-10 साल 5 साल 4 साल किसी अहलुल्लाह के साथ, मौलवी के साथ नहीं कह रहा हूँ, मसले बताने वाली मशीनों के बारे में नहीं कह रहा, उनके साथ बता रहे अहलुल्लाह। अहलुल्लाह वो है जिनकी तन्हाई और मैं फिर दोनों पाक, जिनके कलब पर हर वक्त खशियत आई हो, और जो जिनके पास बैठकर सिवाय आखिरत के आप कुछ भी याद आ जाता हो, ये अहमदुल्ला की निशानी है। बाकी ये अहमदुल्ला की निशानी है नहीं, उसने उधर से इंतजामी किया हुआ है और उसके पास बड़ी लाइब्रेरी है, बड़ा अदारा है, 5-10 मदरसे उसके चल रही है, अहमदुल्ला की ये उलमा है, अल्लाह ने इनकी भी बड़ी शान बनाई है। अहमदुल्ला को वो जो दुनिया से मुंह मोड़ चुके हैं, आपको ये भी तक बताएंगे पहला बोसा क्यों लिया जाता है हजरत, आपको ये बताएं कि पहली कैंकरी जब अल्लाह को पकड़ करके आपने मारनी है तो जहन में आपके क्या हो, तो सामने वो शैतान नहीं है, किसी हदीस में नहीं आया ये शैतान, जमरात का लफ्ज आया अल्लाह के रब्बी ने बोला, ये जाहिल लोग कहते हैं शैतान में लफ हम शैतान को कंकरियां मारे, इसलिए जाहिलाना अंदाज से रबी करते हैं लोग। लेकिन अगर आप कभी फुर्सत हुई तो मैं आपको बताऊं कि एक कंकर मारने के बाद आपने अपने किस अकीदे की, जमरा उबा पर अकीदा, और दूसरे पर जब आप मारेंगे वहां अमल, तीसरे पर आपकी सोचें, और वो तीन सोचें जो कुरान ने बयान की हैं वो सोचों को मद्देनजर रखकर आप क्यों रवि करेंगे। 21 कंकरियां क्यों और पहले दिन एक क्यों, बाकी दिनों में तीन तीन क्यों, ये पूरा हज एक प्रैक्टिस है। क्यों अल्लाह ताला ने ये खाना काबा छोड़ कर कहा है कि आप अरफात में चले जाओ, अभी मैं आया हूँ अरफात से, मैं उमरे पे आऊं या कभी आऊं मैं अरफात में रह के अपनी बात करके जाता हूँ, पूरा दिन मैं उमरे पे भी आता हूँ ना तो पूरा दिन मैं अरफात में रह कर जाता हूँ और वही इबादत करके जाता हूँ जो मैं अरफात में हज में बात करता हूँ। मेरे साथी भी आते हैं तो मैं पूरा मैंने कहा नहीं आजकल खाली है, आज फिर अल्लाह के पास जाए, कब बदल गया अल्लाह, वही जमीन वही आसमान वही अल्लाह, मैं अल्लाह से कहूँ या अल्लाह अगले साल मेरे नसीब में हज नहीं है, चल मैं तेरे पास अपनी यहाँ हाजिरी लगवा गया हूँ कि मेरे पास हज मुझसे आया नहीं गया। तो ये मैं 16 में जब मैंने हज किया तो मैं इतना बीमार हो गया था कि तवाफ के ज़ियारत के लिए अंदर नहीं जा पा रहा, तो मैं बड़ी मुश्किल से रात 10 बजे पता नहीं क्या मुसीबतें कर कर के अंदर दाखिल हुआ, चला मुझसे जाए ना पेशेंट, तो मैंने कहा या अल्लाह बस अब आप बस
अब भी मैं तेरे घर आऊंगा, मैं थक गया हूँ, मैं इतनी बीमारी में हूँ कि अब मैं तेरे पास नहीं आऊंगा। तो मेरे यहाँ एक ना वो मौलाना साहब की बात थी, वो बूढ़े हो गए थे, तो फिर उनसे हाजिर उन्होंने कहा अल्लाह ने तेरे घर आया नहीं जावना, जहाजा का कराया मेरे को कराया नहीं जावना, सोने कबूल कर आप सलाम, कौन नहीं होना मैं तेरे घर हम सलाम। मैंने ये पढ़ा, मैं फिर लौट आऊ, बड़े दुखी दिल से मैं लौटा। मैंने कहा पता नहीं आप जिंदगी होगी मैं कैसे यहाँ पर आ पाऊँ, लेकिन अल्लाह ताला ने कहा आप अगले साल यहाँ पर आओगे, आप आओगे। ना चाहते हुए मुझे उमरा कराया गया, बिल्कुल रात को 9 बजे मेरा वीजा लगा, सुबह 7 बजे टिकट बुक की, साथी ने कहा जाना ही जाना है, और मैं कह रहा था 2 महीने ठहर जाओ मौसम बदलने में। बस फिर मैं 2 कपड़े बैग, क्योंकि मेरा हर वक्त तैयार ही रहता है बैतुल्ला का बैग, मैंने पहली दफा हज करने के बाद पूरी जिंदगी बैतुल्ला का बैग जो है यहाँ से जाके तैयार ही रखा है, बिल्कुल उठाना ही होता है। मैं तो बनाया हुआ सामान, अब बनाने वाले के लिए कोई अहलुल्लाह के पास बैठे, आपको कोई तरतीब ही चले हज तो वापस आते हैं अपनी बाज आमदों पर सारे मतलब कि हम अपॉइंटमेंट कर पाए। आप काइंडली प्लीज आज पहले दिन की बतौर वाली मैं आपको एक क्लास देता हूँ, आप कल मुझे अपने अज़कार के बारे में बताइए। 5 दिन हैं और मैं बता सकता हूँ 5 दिन हैं, मेरे हिसाब से आप अपने कुरान मजीद की तरतीब जो है वो लगा कि आप 5 दिन में एक कुरान मजीद किस तरह खत्म कर सकते हैं। ये आप 10,000 का फर्ज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया तन तोहफा नबी अलैहि सलाम को दुरूजी पर उम्मत का सबसे बेहतरीन तोहफा आपके नबी के लिए एक अच्छा दुरूजी है, और सारे औलाद छोड़कर जाना ये नबी अलैहि सलाम की सबसे बड़ी खिदमत, एक दुरूजी जबान पे जा रहा है और दूसरा मुक्त की औलाद छोड़कर जाए, उनकी इतनी अच्छी तरबियत करे, इतनी अच्छी तरबियत करे, और उन्हें कहे बेटा मेरे बाद दीन को कायम रखना, नबी पाक का दामन ना छोड़ना, मैं तुम्हें ये नसीहत करता हूँ मरने से पहले, ये ना पूछे मैं अभी घर से निकल जाऊंगा, मेरे बहन भाई सारे मेरे रिश्तेदार बैठे थे, मैंने कहा चलो साहब मुझे बताओ कि मेरे बाद किसकी इबादत करोगे। इब्राहिम अलैहि सलाम ने बुलाकर पूछा था यूसुफ अलैहि सलाम ने भी कि मेरे बाद किसकी इबादत करोगे, एक अल्लाह, मैंने कहा गैर को ना पुकारा, एक वाहदा हुदा शरीक को पुकारा, गुमराह ना हो जाना मेरे बाद, ये अकीदे छोड़ ना देना, दुनियादारी में पढ़कर अपने आप को बर्बाद ना कर देना, जब मुश्किल वक्त में आपको मुझसे तो कहते हैं दुआ कर दे, अब मैं तुमसे कहता हूँ मैं ना आया वापस तो तुम मेरे लिए दुआ भी करना और अपने औलादों को इसी नेकी की राह पे रखना, जिसको मैं हाफिज बना रहा हूँ वो हाफिज बने, जिसको मैं आलिम बना रहा हूँ वो आलिम बने। मुश्किल आएंगी जिंदगी के अंदर, रिज्क की कमी बेशी होती रहेगी, लेकिन कभी अल्लाह का नाम ना छोड़ो, ये मेरे नसीहत है। जायदादें मैं तकसीम करके आया इस दफा, मैं बीमार था, मैंने ये सब जायदादें एक एक चीज मेरे अपने, मैंने ये सब फोन रख दो अपने पास, अल्लाह के घर में कट कर कट कर इस अल्लाह से जुड़ जाए, जो कट जाते हैं इब्राहिम अलैहि सलाम को अल्लाह ने काटा, का इब्राहिम तुम शहजादे हो, रात छोड़ो हमारी खातिर का छोड़ेंगे, वो चीफ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के बेटे थे, जो चीफ सेक्रेटरी था उसके बेटे थे, वो छोड़ा शहजादे की, जिस देवता के मंदिर की उनको चाबियां मिली थी 1,000 कमरे थे उसके, और उनमें लोबा सोना चांदी भरा पड़ा था, जब इब्राहिम अलैहि सलाम निकले 85 साल की उम्र में जाकर कहा या अल्लाह बाप के घर पर आ गए, क्या इब्राहिम के बेटा थे, बेटा थे, और मैं जब भागने वाला हुआ पहले छोटे को कहा जाकर यहाँ पे छोड़ दो, यहाँ छोड़ दो, कट कट ही गया अल्लाह ताला, वो कटते ही गए, अखीर अल्लाह ने कह दिया कि तू खलीलुल्लाह, वो जिसकी मोहब्बत दिल की, दिल को खोले ना तो पॉकेट की तरह का दिल है, तो उसके अंदर एक कला होती है, उस कला में जिसकी मोहब्बत भरी जाए ना उसको खिल्लत कहते हैं, वो खलील, अल्लाह ने कहा तू हमारा वो खलील है। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया अल्लाह ने सिर्फ 2 नबी बनाए, एक इब्राहिम अलैहि सलाम और एक मैं मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप अपना सिलेबस तैयार करें, दुरूद पाक 10,000 दफा अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह
ये खड़े 10,000 का ही आप अल्लाह ताला की हमदो सना उसमें चौथा कलमा शामिल करें, फिर तीसरा कलमा उसके अंदर शामिल करें, और फिर उसके बाद इस कदर कसरत से परसों तक जाते जाते आपका तकरीबन 1,00,000 लबैक अल्लाहुम्मा लबैक आपका तैयार होना चाहिए। अल्लाह के नबी का बेहतरीन हज वो है कि जिसमें शदीद लबैक मिकदार में पढ़ा जाए कसरत से और बहुत ज्यादा कुर्बानियां की जाए। हम रिश्तेदारों की ही चीजें खरीदते फिरते हैं, एक एक बकरा का तो बस एक बकरा, यार क्या है इतने पैसे हैं, 4-5-6 बकरे तो करो। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इतनी करके जाता हूं, मैं उम्रे पे भी करके जाता हूं, मैं आपको देखी शेयर नहीं करनी चाहिए लेकिन करनी चाहिए जब किसी को तरगीब देनी है। मैं हर वो काम करता हूँ जो रसूलुल्लाह के दौर में, मैं अंस के लिए कपड़े लेकर आता हूँ वहां से और दामन हरमैन दोनों के खादिम को मैं अपना उम्रा करने से पहले उनको अंस के लिए कपड़ों का टैच ही करके लाता हूँ। फिर उसके बाद ये जो मेरे कपड़े पहने हैं ये सारे धो के ब्रश करके ये भी जाते हैं होटल में, सारे ले जाता हूँ, मेरा बैग खाली होता है, जितने कपड़े सिर्फ पहनने वाला सूट का लेके जाता हूँ। एक बार दूसरा रियाल की शक्ल में हम खत्म होते, अगर आपको कोई कहता कि जैसे ये हमारे काशी भाई बैठे हैं आपको कहता कि यार ये हकीम शरीफ की सफाई का तो फिर आपने क्या करना, आपने तो चून चाट के हकीम शरीफ साफ करना था ना, तो जो आप खादिम कर रहा है वहां का आप नहीं कर सकते तो उसको कोई चीज दे दें वो तो खादिम बन जाएगा, आप भी दूसरे तरीके से खादिम बन जाएगा। पैसे दें अल्लाह की राह में, ये जो कपड़ा होता था ये बैतुल्लाह का गुलाब नहीं होता था, बैतुल्लाह की गुलाब हटा के इसकी जगह पे कपड़ा लटका दिया जाता था, तो उसको क्या के जो मस्कीन लोग थे उनके पास कपड़े नहीं होते थे वो सूट सिलवा लेते, ये बात भी मुझे बनाया। और खाना काबा की कार्नर पर सोना जमा होते कराते थे, तो जब नबी रहते हैं मक्का फतह किया तो आप ये मुस्लिम शरीफ में आपने उस घड़े को देखा तो आप अलैहिस्सलाम ने हर नक्शो निगार मिटा दिया, लेकिन उस घड़े को आपने वैसे ही बरकरार रखा, मिट्टी डाल के उसको बंद कर बैतुल्लाह शरीफ में सोना जमा कराया, बैतुल्लाह शरीफ में पैसे जमा कराए, बैतुल्लाह शरीफ के खादिम को खाना खिलाए, वहां पर मांगने वाले साहिलों को, ये उमरा करने से पहले की आज आप नहीं पैसे बाजार से कपड़े खरीद के हज पर जाने से पहले सदका देना है, सदका अल्लाह के गजब को ठंडा कर, जब गजब ठंडा हो जाएगा तो ठंडक से क्या निकलेगा, आपकी मफरत निकलेगी। आज एहराम बांध लिया सदका करते हैं, बहुत सारा सदका करते हैं, छोड़े छोटे वो वहां से खरीद के दे दूंगे अगर आपका शौक है। मैं तो 1 रुपया नहीं लेकर गया, पहली दफा आया था मैंने कहा अम्मी जी कोई चीज नहीं ला, क्या नहीं है आपके पास, जेवर है, कपड़े हैं, जूते हैं, अलमारियां भरी पड़ी अम्मी जी, मुझे मजबूर था माँ मेरी बहुत और मुहान एक थी, अल्लाह ने जन्नत में सी जन्नत सी फरमाया, ये उसी की बरकत है मैं आज आपको ले चले रहा हूँ, मेरी माँ ने पुत्र मुझे चाहिए कुछ नहीं पर मेरा एक दिल है कि तू वापस हम सब बहुत मिकदार में लेके आ, तो उसको कैसे 40-50 के जी जो है वो जाने की इजाजत वजन की, तो मैंने अपने सारे उसके अंदर ना आपके वजन की कहने पर वो सारा वजन जब जाकर मैंने टप्पू में निकाला, माँ मेरी को इतनी खुशी चढ़ गई, वो मैंने लाभ सारी खिजूरे वहां पे कटी, मैंने कहा जो आता है खिलाई जाओ किसी के घर नहीं देने जाना, इधर ही खा कर जाए भाई, सबको दावत की सबको बुलाया खिलाया साथ भाई अपनी अपनी मर्जी की खिजूरे पानी करके लिए। हज तो इतना अल्लाह की बारगाह में दे जाए, अमीर का मुझे चाहिए जा तू हज करके, माँ इससे ज्यादा क्या खुश नसीब होगी जिसका पुत्र जवानी में अल्लाह का हज करने जा रहा है, क्या कि मैं भी 37-35 साल की थी जब हज किया, तू भी छोटा सा है तू भी हज करने जा रहा है, मुझे तो खुशी से पाँव नहीं जमीन के लग रहे मेरा पुत्र हज के जा रहा है, माँ कहती यही देखना चाहती थी, अब मैं मर भी जाऊँ तो कोई मसला नहीं, बस मैं चाहती थी कि मैंने अल्लाह से कहा था मेरी नस्लें मेरे घर आ, एक को भी महरूम ना मेरी औलाद में से करता, कहती है मैं खाना खबा का चंडी, मैंने मुजरम के कहा या अल्लाह मैं भी तेरी रौनी हूँ, मेरे बच्चों को भी अपना गुलाम बना और क्यामत के दिन तक मेरी औलाद में से एक बच्चा भी काफिर और मुर्तद ना हो, सारे मोमिन होके तेरे पास आ, ऐसी दुआएं एक माँ की होती, आप अपनी मेंटेलिटी चेंज करें।
पांच दिन में कुरान मजीद खत्म करें, तीसरा कलमा, चौथा कलमा, अस्तगफार, दुरूद शरीफ, ये दुरूद पाक की सौगातें नबी अलैहिस्सलाम को भेज देते हैं, और लब्बैक तो डेढ़ दो लाख कर ले और कुर्बानियां अपनी बढ़ा के करके जाएं। एक दो कुर्बानियों का कोई मजा नहीं, आप चाहते आप प्राइवेट हज बनाए हैं, अल्लाह ने आपको बड़ी दौलत दी, पीछे से भी आप अच्छे हैं, अल्लाह ने आपको बड़ा माल दिया, दो दो चार चार पांच पांच एक एक वक्त करके जाए अपनी कुर्बानियां। अल्लाह आगे अभी मैं आ रहा हूँ ना जहाँ से मक्का के दाएं बाएं भूखे बैठे, और मैं अभी एक गुलामी के पास गया, उनका काशी कर खाना भी नहीं, तो मैं कुर्बानियों पैसे उनको जमा, मैं किसी को देता मैं यहाँ ढूंढ के, मेरे दोस्त यहाँ पे रहते हैं, यार बंगाली मोहल्ले इधर उधर यार कुर्बानी करते उनको खिला दो गोश्त, उनको मुझते हुए गोश्त ही नहीं देखा, हर जगह के कुछ ना कुछ गुरबा है तो उनको ढूंढे, तो आप अपनी नीतियों में इजाफा करें, इनशाला आप उन दिनों के अंदर रह पाए, आप ये हज करते रहेंगे और उधर अरफात का दिन मैं फिर आप ये सोच लें कि अरफात से पहले मीना से पहले आपने अपने खानों के अंदर कमी लिया, वो खाने जो पेट में हवा पैदा करें, वो जो आपको उल्टी या आपको अटैक का बाइस बने, वो जो आपका बीपी खराब कर दें, जो दिल की धड़कन खराब कर दें, वो खाने वो ड्रिंक सबसे निकाल दें, वहां पे बार बार वॉशरूम जाने में वक्त जाया होगा, पेशाब आएगा, फिर वॉशरूम, फिर वजू टूट गया, फिर इस तरह हो गया, लोग अपना वहां भी जो खाना मिले तसल्ली से आप समझ लें कि ये नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं रखा नौ तरीका रोजा, वो कुछ कह रहे थे रखा हुआ है, कुछ ने कहा नहीं रखा हुआ, तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चची थी, उन्होंने मैं अभी पता कर लेती हूँ रखा नहीं रखा, उन्होंने दूध निकाला ऊटी का प्याला भरा कर जा सरकार को, तो सारा मजमा था नबी अलैहिस्सलाम ने लिया और पी लिया, उसे पता चल गया आपने रोजा नहीं रखा। लेकिन सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा रोजा रखती थी, वो कहती थी चार चीजें आज जमा करी मैंने, रोजा, नमाज, हज और सदका, ये नादर मौका होगा कि इस दिन आपने चार चीजें अगर कर ली, आज ही मेरे चारों बातें इकट्ठी करने लगा। आपको पता है कि औरतों ने या अल्लाह हम जिहाद करना चाहती हैं, तो अल्लाह के नबी का तो हज कर ले तेरा जिहाद हो जाए, जिहाद शहीद को बिला हिसाब किताब जन्नत में चला जाएगा, आप जैनों के लिए नादर मौका है, आप बहनों के लिए नाचल मौका है, आप चले जिहाद के लिए, और हम मर्दों के लिए भी ये जिहाद है, क्योंकि अब हमारे यहाँ जिहाद मौका है, हुकूमतें करती हैं, तो आपके लिए भी ये जिहाद, इसलिए जैसे जिहाद में खाली होके अखबार के साथ आदमी दूसरे के साथ जाता है, आप भी ऐसे नबी अलैहिस्सलाम के एक सहाबी ने जिहाद में लोग बड़ी मेहनत की और शहीद हो गए, तो लोगों ने कहा इसको जन्नत मुबारक इसे ही पुकारी जाता है, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं तो कुछ और देख रहा हूँ, लोगों ने कहा क्या अल्लाह का रसूल, फरमाया उसने जहन्नम की आग पड़ गई, अल्लाह का रसूल क्यों, फरमाया उसने माले गरीबत की एक चादर जो उसको मिली थी ना उसे बैतुल माल में जमा नहीं कराई, छुपा ली, उसको अच्छी लगी, वो गरीबत की चुराई हुई चादर उसके अब अल्लाह ने जहन्नम की आग बनाकर आग की बना दी। जब एक आदमी उसको कहते इतना करीब हो के कितने सख्ती आ जाती है उसके, तो मैं और आप क्यों नहीं आएंगे, खुलूस के साथ आ चुके हैं, दिखावा नहीं है हाथ, और हज वाले दिन अब अल्लाह मुझे तौफीक दे, मैं तो अपनी रूटीन में यही करता हूँ, इस दफा कमजोर हूँ, बीमार हूँ बहुत ज्यादा, तो लेकिन मैंने अल्लाह से दुआ की अल्लाह फिर नाता मौका दे, मैं तो उसका यही करता हूँ, छतरी लेता हूँ नीचे बिछाने वाला एक कपड़ा और एक बोतल, बस जा किसी झाड़ी में या किसी दरख्त के नीचे जहाँ कुछ जाने वाला ना हो, किसी खेमे के साए के नीचे जो बनी हुई होती है ना कनापे, उनके नीचे कोई ना कोई जगह मिल जाता, बस बैठ जाता, मैं फिर शाम को ही वापस आता, जब सूरज गुरूब होने वाला होता फिर खड़ा होता, और नबी अलैहिस्सलाम ने कितने खड़े होकर बुलाई की कि ये आपके गुरु की सोसाइटी नजर आने लगे, ये जरा पकड़े, ये पकड़े, ये इतना लगे शाम को हाथ उठा, इतने एक दुआ का तरीका ये है, एक ये है, एक ये है, फिर ये जो आया ना अरफात का मौका, इतने हाथ अल्लाह के नबी ने ऐसे ऊपरी पर बैठ बैठा जैसे रहमत को करीब करने, जैसे रहमत का दामन पकड़ने,
जैसे किसी के दादा को पकड़ के भाई मेरी बात सुनो, उसको हाथ लगाने की कोशिश कर रहा है। इस कदर ये अल्लाह के नबी ने आखिरी वक्त में हाथ पकड़े, इस कदर रोए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखे, रशिया पड़े लोगों को प्यारे नबी बस रोते। फरमाया मांग लो आज कुछ मांगा, मांग लो आज बादशाह करा दिया। ऊंटनी थी उसी पहाड़ पे हुजूर जी चढ़े, वो जो बना हुआ है ना जिसपे लोग ऐसे चढ़ते रहते हैं उस पे कोई नहीं चढ़े, उसके नीचे तीन पत्थर ऐसे बड़े बड़े बने, बहुत बड़े हैवी किस्म के, वहां से लेके यहाँ तक उनके साय में किबला खड़े और किबला की तरफ आपने अपनी ऊँटनी का रुख किया हुआ था। लोग ऐसे पहाड़ पे चढ़ के सारा दिन अपना वक्त जाया करते हैं, ना उसकी कोई फजीलत है जी, बाबा आदम आए थे, ये सारे झूठे किस्से आपको सुना के आपका हाजिर खराब कर रहे हैं। आपके पास नादर मौका है, उस दिन के लिए तैयारी कर लें। ये की हुई तैयारी ये किस दिन के लिए तैयारी है? आज तैयारी करेंगे और बाद के लिए ये तैयारी की हुई, ये तैयारी हशर के दिन पेश होने की तैयारी है। आपके पास ये सामान होगा इंशाल्लाह, जब आप जाएंगे आपके नाम माल आएंगे आपके बिला हिसाब से आपको दिया जाएगा। कब मांग को आए थे जाके हज की पूरी कदर करनी संभालनी है, जबान बंद रखनी, गीबत चुगली खवातीन उसे मसरूफ हो जाती बात में कि नहीं बहन अल्लाह के नबी ने कहा ना जब लड़े थे कि तेरी मेहरबानी भाई मैंने मैं रोजे से मेरे को भाई मैं आज मैं अरफात में मेरे भाई आज भी हम ना आज के बाद बात करेंगे जो भी बात है। अब तो लोग 12 को आ जाते हैं, नबी जैसा 13 को आए तो मेरे काजी कहते थे जब मैंने पहला हज 62 में किया कहते काशी मुझे कहते हम बदू आके रात को कत्ल कर देते, कहते मैं और इसको बड़ी बात क्या कि मैं मीना में कत्ल हो जाऊंगा बदू मैं और क्या कर। आप 13 तक रहे, कुरान में आया कि जो 13 तक रहे वही हुक्म की ज्यादा ये कुरान की बात है। आप कुरान शरीफ की बातें देखें और अपने 12 को निकलने की कोशिश ना करें। क्या करने हैं? हज करने ही आए हैं। जहां इतने दिन आपने गुजार दिए वहां पे आप 13 भी गुजार सकते हैं। मैं हमेशा 13 को आता हूँ, अल्लाह मुझे इस वक्त भी 13 में आने की तौफीक अता फरमाए। मैं अपने नबी की तरह 13 का कंकरियां मार के बड़ी जिद्दत से मीना खाली हो जाता है, कोई नहीं अब खाली होता। अब बड़े बड़े लोगों को मैंने देखा, ग्रुपों के ग्रुप 13 का कहते हैं और वो जब कंकरियां मारते हैं मैंने कहा ये बड़े बड़े और दूसरे मुसाल के इंडोनेशियन मैं जब कहूँ बड़ा मंजर है। ये जरूरी है तो सारे हज में अपने नबी को अपने साथ रखें। आप कभी जनता ना फील करें हम बिछ कर जाएंगे, नहीं बिछ करते कुछ नहीं होता, पढ़े लिखे हैं आपके पास मुस्तक है आप पहुंच जाएंगे अपने अड्डों को, वो बिछड़ गया कोई क्या बिछड़ना क्या होता है। अशर में जो बिछड़ जाएंगे वो फिर जन्नत में नहीं जाएंगे। बस इस सफर में अल्लाह को साथ रखिए और ख्यालों में अगर किसी मखलूक को रखना है वो हुजूर हुजूर रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नबी को साथ रखा। इसलिए आज आप तैयारी करें, मसाइल को मैं आपके एक सेकंड में हल कर दूंगा लेकिन दिल आपका कैसे बदलूं? दिल बरसों में नहीं बदलता। अल्लाह के नबी ने कहा या मुकल्लिबुल कुलूब सबके कल्बी अला दीनी, ओ दिलों को फेर देने वाले मेरे दिल को अपने दीन पे जमा लें, मेरे दिल को डोल देना। नबियों ने कहा आप अपनी अरफात की तैयारी आज से शुरू कर और उस तैयारी में मुझे आप बतौर मौलिम इस तरह से दे सकते हैं कि हम मीना जाने से पहले पहले हम सारे आपके कल के यहाँ अपने पेपर जमा करा दें, नाम लिखे और ऊपर अपना जो भी आपका नाम और एड्रेस है वो शेख साहब से मिलूंगा, फिर मैं उसे अपने रूम में बैठूंगा, फिर मैं उसे देख लूंगा उसमें जो चीजें इजाफा करने वाली हैं वो फिर मैं इजाफा कर दूंगा उसके अंदर। ये चंद चीजें मैंने एक आइडिया के तौर पर आपको दे दी है, आप अपने जिक्र भी इसमें लिखिए। मुझे ये जिक्र ज्यादा पसंद है, अल्लाह का ये जिक्र मैं शौक से करता हूँ, ये मैं कहता हूँ ये जारी रहे इंशाअल्लाह। अल्लाह बहुत प्यार आपका हज गुजारेंगे। या अल्लाह मेरे भाई जहाँ आए हैं हम सब तेरे दरवाजे पे, एक नहीं दो नहीं 70-80 लाख करोड़ भी आ जाए तेरे दरवाजे पे, तेरी रहमत की एक नजर हमारे लिए काफी है, अल्लाह तो हमारे लिए काफी हो जाए। हस्बुनल्लाह निमल वकील निमल मौला और निमल नसीर। अब दिल की दुनिया बदलने के लिए कोई सवाल है तो करें, कल फिका के मसाइल आपको बताओ, आज सिर्फ दिल की दुनिया के सवाल। वाकु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।
ये सॉरी, आपने बहुत अच्छा माशाल्लाह बयान किया, पूरा आपने प्रोसेस बताया है, आपने जाहिर बीमारियां का जिक्र किया। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप ऐसे जो हज पे हैं, जो हम नफली इबादात हैं या फिर जो दुआएं हैं जिसके लिए मखसूस अल्लाह ताला करम करता है, बजाय के हम खाने पे लेक्चर दें किसी और पे, हमें अगर बजाय हम सिलेबस तैयार करके लाए, अब ये बहुत मेहरबानी होगी आप हमें बताएं कि ये इस मौके पर ये दुआ करनी है, इस मौके पर ये नफल पढ़ने हैं, पहले दिन कितनी सुन्नतें पढ़नी है, कितने फर्ज वाजिब हैं, वो हमें बता दें, कल हम अपना भी बातें किया जाए। मैंने पर्चा आउट किया, जो वज़ाइफ में पढ़ता हूँ मैंने आपको बताया कि एक पूरा कुरान मजीद आपने पढ़ना है। आपकी क्या हिम्मत है कि आप एक दिन में 5 पारे पढ़ते हैं, 6 पढ़ते हैं, 7 पढ़ते हैं, 10 पढ़ने वाले की हम देखे नहीं, मेरी बात अल्लाह के नबी ने फरमाया अलीफ लाम मीम, जिसने ये 3 हरफ पढ़े उसको 30 नेकियां मिलेंगी हर हरफ पर 10। रेसिटेशन का अमल जो है ये इसको मामूली भी समझना चाहिए। दुनिया में हर बुक की फर्स्ट उसकी रेसिटेशन होती है, उसकी रीडिंग होती है, उसके 6 मरहले हैं जब वो आदमी जाके तर्जमे पर पहुंचता है। अभी आप तर्जमा नहीं पढ़ेंगे, तर्जमा पढ़ने का काम आपका घर का था, आप जाकर वहां पढ़ता रहता। मैंने अपने जो साहब बना के देता हूँ रमजान में, मैं अपने सारे दोस्तों को वो यही है कि सुबह तलावत शाम को तर्जमा और अगली तलावत जो आपने करनी उसका भी आपका तर्जमा पढ़ लिया, फिर अगले दिन तलावत एक तर्जमा सुबह शाम, एक तरफ रेसिटेशन होती जाती है, दूसरी तरफ उसका दूसरा हिस्सा कम्प्लीट हो रहा है, तीसरी तरफ आप दिन में उस पर अमल कर रहे हैं। 6 उसकी स्टेजेस हैं जो मैंने तैयार किया, आप यहाँ रेसिटेशन करें, ये रेसिटेशन टाइम है, ये इस वक्त आपका तर्जमे का टाइम नहीं, आप उलझ जाएंगे, आप सिर्फ आप इसे बतौर बरकत के पढ़ें, ये अपनी बरकत दिखा के रहेगा अशर के दिन ये आपके साथ होगा। दूसरी बात मैंने आपसे की थी 10,000 का दुरूद शरीफ, ये ही मेरा इसे बस लिखा मुझे ला दें, मैं कुछ तो अमेंडमेंट करूं, फिर आपसे भी कुछ पूछूंगा, जैसे डॉक्टर कहता है आपको क्या क्या पसंद है खाने में, पहले वो लिखे कर दिया कुछ चीजें बता दो, 10,000 का फास्ता कर ले, 10,000 का चौथा कलमा, 10,000 का तीसरा कलमा और तकरीबन 5 दिनों में 1,00,000 का लबैक, आपका लबैक तो खत्म हो जाएगा ना, जब आपने कंपनियां मारी तो आपका लबैक जाते वहां पे खत्म हो जाएगा, उससे पहले अभी शुरू कर दें, क्योंकि आप देखें मैं आपके साथ सफर में रहा हूँ, मैंने दाएं बाएं पूरे जहाज में हम बिल्कुल सफर की थकावट की कुछ इस तरह का माहौल था, तो उसमें हमने प्रॉपरली लबैक नहीं पुकारा, हमने नहीं पुकारा दिल के साथ नमाजों की तरतीब, तो खैर वहाँ पे वही 5 होगी, दिन के अंदर 2 हमने पढ़ी, 2-2 करके जोहर और असर की अरबात की है तरतीब, और मगर इसका हम मुजल्फा में आकर पढ़ेंगे ना, तो वो उस आप वहाँ पे आप अपनी पढ़ लें, तो हम भी साथ होंगे, मैं भी आपके साथ पढ़ाएंगे, आपके साथ वहाँ गाइड करते जाएंगे, साथ साथ बाद जमात ज्यादा अच्छी अफजल आला बेहतर है, ठीक है, बाद जमात पढ़ेंगे, मुझे कई दफा अल्लाह ताला ने बाद जमात पढ़ाने का मौका दिया, खुतबा हज देने का भी अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया, मैंने ये सारे काम किए हैं, तो अगर मुझे मौका मिला, मैं उस्ताद साहब को मिला, किसी और दोस्त को मिला, किसी और मतलब उससे जो समझता है कि इस भाई की ज्यादा नॉलेज है वो कर लेगा, गाइड करेंगे आपको, वो भी दो की नियत पीछे भी दो, ये दीन ही रसूलुल्लाह ने रोका अपनाया, बस दोनों पेड़ी और दोनों इकट्ठी पड़ी, ये सुनना समझ के पढ़ना, इसके सफर मुसाफर ये मसले ये हाज है, हाज की सारी तरतीब अलग है, सफर की तरतीब अलग है, सफर के मसाइल और हैं, हज के मसाइल और हैं, जो इसमें उसको घसेड़ते हैं, उसको इसमें घसेड़ते हैं, फिर लड़ाई शुरू हो जाती है, वो हमने नहीं पढ़नी, तुमने नहीं पढ़नी, हज के मौके पर ये बातें ना करें, नहीं पढ़नी तो जुबान बंद रखें, पीछे हो जाए जो पढ़ रहा है उसके ऊपर काम नहीं ना करें, बुरी निगाह ना देखें, आज सबसे बुरे तुम हो, रब दूसरों को बुरा समझ रहे हो, ये काम ना करें, ये हज बर्बाद हो जाएगा, ऐसी उस दिन तो गहरी निगाह से नहीं देखें किसी, समझ गए, अल्लाह ताला माफ फरमाए, अल्लाह ताला हमें अपनी हिज्र इमाम करके फरके से बचकर जो जिसका जी चाहता है अल्लाह के करीब होने में बता दिया, सिलेबस आपको बता दिया मैं, अभी कल आप लेकर लेके आएंगे सारा सिलेबस, हाँ हाँ, बाकी मेरे पास एक पेपर लिखा हुआ है और वो मेरे काजी ने मुझे लिखाया था, मैंने वो चीजें लिखी हुई है, मैं इंशाल्लाह वो ग्रुप भी शेयर कर,
मैं व्हाट्सएप कर दूंगा, वो मेरे सारे साथियों को जो मेरे साथ आ रहे थे उनको तो मैंने कर दिया था, आपको भी मैं व्हाट्सएप कर दूंगा। तो हजरत आयशा ने चार चीजें जमा की थी, एक दिन रोजा, नमाज, हज और सदका। ये नौ अरफा को है या दस अरफा को? ये नौ को अरफात में होगा, ठीक है। ये आपने अपनी कुव्वत पर देखना है कि आपके जिस्म में ना रखें, क्योंकि हमारे नबी ने मना फरमाया ना। नहीं, मना नहीं किया, मना नहीं किया। फिर रसूलुल्लाह की अहलिया क्यों रखती? मना नहीं किया, रखा नहीं नबी अलैहिस्सलाम ने, इसलिए कि लोग नबी अलैहिस्सलाम के रखने की वजह से मुशक्कत में आ जाते अपनी इस्तेआत के मुताबिक, अपनी मन इस्तेआत। सहाबा किराम भी रखते थे सारे, मना नहीं किया। वो ये फिर किया था कि अगर मैंने रखा ना तो फिर उम्मत ने कहना यार ये भी सुन्नत है। फिर हर बंदे ने कोशिश करनी है, तो कई कमजोर है, बूढ़े हैं, बीमार है, इसलिए। अब देखे नबी अलैहिस्सलाम ने जब आप आए ना हज से वापसी पर, तो आपने कायनी पहने बातें ना करे, भाई बात ना करे, मुझे सुने, 10 मिनट की बात है, फिर आप तो अपनी बातें करते ही रहेंगे ना, ये बातें फिर आपको नहीं मिलनी। जब तरबियत हो रही हो तो वो यकसुई हासिल करे, जिसकी यकसुई नहीं होती ना, वो बंदा अल्लाह से कभी मांग ही नहीं सकता, ठीक है। मजमे में बात करना गुनाह है, कोशिश करना। अच्छा सुने अगली बात, नबी अलैहिस्सलाम आए, आपने जमजम की जगह पर आके अपना डोल नहीं निकाला, तो हजरत अब्बास ने कहा मेरे भतीजे डोल निकाल जमजम से पानी। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं ये चाहता हूँ ये तुम्हारी औलाद का फर्ज़ इसी में रहे, मैंने निकाला ना डोल, तो उम्मत ने यहाँ लड़ना है, कहना हमारे नबी डोल निकाल के गए, इसलिए ये सुन्नत पूरी कर दी, ठीक है। तो बात चीजें खुद नहीं की, मुशक्कत से इजाजत दे रही है, जिसमें हिम्मत है वो कर ले, तो आप अपनी मर्जी से रोजा रखे, कोई जरूरी नहीं मुझसे रखा ही नहीं जाता यहाँ का बात का रोजा, मैं कमजोर हूँ नहीं रखता, लेकिन मैं खाना कम कर देता हूँ, मैं कहता हूँ अल्लाह पूरा रोजा कबूल कर देता, ठीक है। रहमत को किसी तरीके से चक्कर में लाए, जैसे ग्राहक फंसाते हैं, रहमत को फंसा ले, अल्लाह के हाथ पड़े, कहते हैं अल्लाह बाद बंदों की बातों के हाथ पड़ता है, ये कैसे बातें करनी शुरू कर देते हैं, मुझे जज्बाती कर रहा है, मैं तुम्हें बख्श दूं, ठीक है। तो अल्लाह से ऐसी बातें करें, जब आप खुदा से हम कलाम हो जाएंगे, यहाँ की लज्जत जो है उसके बारे में आप काइंडली सोचें, यहाँ की हम कलामी आपको एक तोहफा मिलेगी, जिसका हज कबूल हो गया, हज के कबूल होने की ये निशानी है कि जो आदमी अरफात में अल्लाह से गुफ्तगू करने का आदी हो जाता है ना, अल्लाह ताला उसको उसके वतन में उसके साथ गुफ्तगू करने के आदी बना लेता है, तो जाके भी अल्लाह से बातें करता है, रातों को तहज्जुद में उठ के बातें करता है, तन्हाई में अल्लाह से बातें करता है, ये उसके हज के कबूल होने की अलामत होती है कि इस बंदे ने अरफात में उससे बातें की थी, अल्लाह कहता है जा उम्र भर के लिए उससे बातें कर, और जो बातें ना वहां जाके करता वो समझ ले वो अरफात में ही रातों हो गए। इसलिए कोशिश करें दिल को पलटाएं, रोटी को जैसे औरतें पलटा देती है ना, एक रस्से से सीधे दूसरे से कच्ची, दिल को पलटाएं, जोर कुवत लगा के नफ्स से हमारा शैतान की मुखालफत करते हुए उल्टाएं। इसलिए मैं आपसे आज कहा आप मुझसे मसले ना पूछें, आप उधर ही खड़े हैं, मैं फिर कहता हूं दिल को पलटाएं, आपका दिल तैयार हो जाना चाहिए, खेती तैयार हो जानी चाहिए एक दो दिन के अंदर, ताकि उसमें बीज पड़े रातों रात रहमत की वहां पर नींद लग जाए। कोई और भाई जो अपने नफ्से हमारा से जान सुनाने के लिए कोई बात पूछना चाहता हो, मैं हाजिर हूँ। आशिफ भाई यहाँ पे मौजूद है, इंशाल्लाह सवाल जवाब भी आपके चलते रहेंगे, जो भी कोई अपने मसाइल पूछने होंगे उसके वाले से भी हमें भाई रहनुमाई करते रहेंगे। मैं थोड़ा सा इंतजामिया वाले से बात करना चाह रहा हूँ आपसे, कि इस साल मक्का में हज का सिस्टम बिल्कुल चेंज हो चुका हुआ है, वो ज्यादा बड़ी चेंजेस आई है यहाँ पे, उस वजह से यहाँ पे इस साल जरूर से ज्यादा सख्ती है। अभी तक हमें ये पता चला है कि मक्का में तकरीबन 4.5 लाख के करीब जिन लोगों ने इलीगल दाखिल होने की कोशिश की है मक्का में हज के लिए, उनको अरेस्ट कर दिया है, और पहले आप लोग जब भी
बिल्डिंग से बाहर निकले, ये जो कार्ड है उसको कार्ड ये आपके गले में हर सूरत होना चाहिए, इसको यकीनी बनाएं प्लीज, ताकि आप खुद भी परेशानी से बचे और हम लोग भी परेशानी से बचे। आपके पास मुझे कार्ड नहीं होगा तो फिर ये मुश्किल हो जाएगी। अच्छा, इसमें एक और मसला यह है, ये भी सुनने में आया कि कुछ लोगों के नुस्खा कार्ड उनके पास रीड करने वाली मशीन होती है मोबाइल टाइप, उससे वो सारा स्कैन करते हैं, पता चल जाता है कि ये वाकई हाजी है या नहीं है। कुछ लोगों के नुस्खा कार्ड भी रीड नहीं हुए, तो अब इसका क्या हल है? उसका हल ये है कि वीजा जो है आपका जो हज वीजा है वो या तो आपके मोबाइल में हर सूरत होना चाहिए, या कोशिश करें कि उसकी एक कॉपी आपके पास पर्स में या आपके पॉकेट में हो। मैं कल यहाँ पे गेट पे खड़ा था, हमने सत्य चार जाजे नाम थे, हम दर्शक कर रहे थे, तो पुलिस की गाड़ी आई, उसने बुला लिए तीनों चारों को, हम सबको बुला के उसने हमारे वीजे चेक किए सब, उसके बाद भी उसने गाड़ी ठीक आप लोग जाए, किसके किसके पास मोबाइल में था उसने मोबाइल में चेक करवा दिया, जिसके पास पेपर में था उसने पेपर में चेक, मैंने अपना खुद पेपर निकाल कर उनको चेक करवाया और फिर उन्होंने ठीक करी जाए। इसलिए आप सबसे ये दरख्वास्त है कि आपके पास दोस्तों कार्ड भी होना चाहिए और वीजा भी कुछ अपने पास। शुक्रिया जी। शुक्रिया जी मोहतरम काशिफ भाई और जनाब अली इमरान साहब। इसमें आपके जहन में जब भी कोई सवाल आए ना जी, तो इंतज़ार की बजाय मुझे पर्सनल पे व्हाट्सएप भी कर देंगे ना, तो इंशाल्लाह उसका जवाब आपको पर्सनल में भी मिल जाएगा। अगर आपका सवाल ऐसा हुआ कि जिसके सबके फायदा हो, वो मैं अपने तरीके से काशिफ भाई से पूछ के भी इंशाल्लाह आपके सामने पेश कर देंगे काशिफ भाई। तो ये नुस्ख कार्ड के हवाले से भी अपना थोड़ा सा जिक्र खसूसी तौर पे कर दिया। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो प्रोग्राम किया था कि 5 जुलहज्जा को हरम के लिए जाने आने की कन्वेंस मौजूद है, मसलन कन्वेंस आपको उतारती है हरम के नीचे से, लेकिन वापसी आपको कुबरी मिसबला से लेगी। तो जिस साथी ने भी जाना है वो रात तक जा भी सकते हैं और इंशाल्लाह रात तक वो लेकर भी आएगा। दूसरी बात यह है कि कल भी हजरत के वक्त से स्टार्ट होगी और इंशाल्लाह गाड़ी पिक एंड ड्रॉप करेगी। आप से गुजारिश है कि अगर जाना है तो रश से बहुत ज्यादा दूर, रश से बचकर रहें, बीमारी से बचकर रहें, गला की खराबी, फ्लू, बुखार या कोई और चोट, ताकि आपका हज जो आप असल फर्ज अदा करने के लिए आए हैं वो महफूज रह सके। ये ना हो कि आपका पांव जख्मी हो जाए, आप जनाबे वाली गला खराब हो जाए, बुखार हो जाए, वो हज का मजा सारा किरकिरा हो जाए। इसके अलावा दीगर इंतजामात में ये है कि इंशाल्लाह वो हम सारे स्टेप्स आपके सामने बयान कर देंगे। अब आपको आइडिया हो गया, पहले तो लोगों को जो नए पहली मरतबा हज करने आए वो पूछते थे अजीजिया क्या है। अजीजिया एक मोहल्ला है समझिए कि हरम के फासले पर और ये मीना के पास में, इंशाल्लाह यहाँ से गाड़ी आएगी और आपको पिक करके हम मीना में ले जाएंगे, मीना से फिर हम अरफात में चले जाएंगे, अरफात से हम वापस मुज़दलिफा आ जाएंगे, मुज़दलिफा रात गुजारेंगे और फिर इंशाल्लाह हम अगला मरहला तवाफ़े ज़ियारा वाला, कैंकरियों वाला, कुर्बानी वाला, हम इंशाल्लाह अपने ही खेमे में वापस चले जाएंगे। फिर ऐसे ही 12 वाला अमल होगा, 12 ज़ुलहिज्जा होगा। फिर जो साथी 13 को रहना चाहते हैं, अगली रात यानी 12 की रात भी उधर रहना चाहते हैं, वो भी इसी तरह ये काम मुकम्मल करके इंशाल्लाह फारिग होकर फिर बिल्डिंग में आ जाएंगे। तो ये ना मुझे अभी ख्याल आया, आज कितनी है आज 5 दिन, 5, 6, 7, 8, 9 और 10 यानी कंकरियां मारना था।